पीकॉक यानी मोर। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। नर मोर के लंबे लंबे सुंदर पंख होते हैं जिन पे आँख के आकार के डिजाइन्स बने होते हैं, जिन्हें बारिश होने पर मोर खोलकर मस्ती से नाचते हैं। चलिए अब इसका उच्चारण सीखते हैं। पिकॉक इसका गलत उच्चारण है। इसे सही से बोलने के लिए पहले बोलें पी, फिर बोलें कॉक, जोड़कर बोलें पीकॉक। एक बार फिर से पीकॉक। वापस से कोशिश कीजिए, बोलिए पीकॉक। बिल्कुल ठीक।